देख मुंह पे कोची लगेले हो। काची हो रे? अरे साला ये तो मुठ मारने हो। अरे मुट्ठी ना हो भाई, तो नाक के सॉफ्ट वाला क्रीम हो। अरे तो केकर याद में क्रीम निकाल रहे हैं? दरअसल वो कंटाप माल हो, प्रिया नाम। पढ़े लिखे के उम्र में हिलाया जा रहा है वो कर नाम पे तोरा प्यार का दिल से ना बिल से हो। बेटा तोर बाप हो सब लाइन में। तोरा उम्र में कितना लड़की के बाह में लेकर आहट का दिलियो। अगर तोरा लड़की पटावे के हो तो ओकरा भोकी के आगे पीछे मत घूम, नहीं तो खर्चा करवा के भोकी चमका के भाग देता। अब फाइनल बात, डायरेक्ट जाके बोल हमरा तोरा से हो गया प्यार, ले ले हमर लार। हाँ सीधा बात नो बकवास, समझ ले मुझे सा।